ये बताएं कि पुरानी से पुरानी बलगम और रेशा, इसके लिए कोई टोटका बताइए। हाँ, ये होता है कि आप सिरप पी रहे होते हैं, बहुत ज़्यादा दवाइयाँ, हम तो इतने से मसले के लिए जाते हैं तो 5 मसले और खड़े हो जाते हैं जी, इसके ये भी दवाई ले लें, ये भी टेस्ट करवा लें। फटकड़ी का इस्तेमाल जो है वो घर में फटकड़ी ज़रूर रखें। आपने तवे के ऊपर तवा थोड़ा सा गर्म करना है चूल्हे के ऊपर, और उसके ऊपर फटकड़ी का इतना सा टुकड़ा रख देना है। अच्छा, वो फ़ौरन फूल जाएगी। जैसे वो फोम बनेगा उसको नीचे उतार लें। उसके अंदर 1 चम्मच जो है ना वो शहद का डालें और उसको चाट लें उंगली के साथ। तो थोड़ी देर के बाद आपकी जो बलगम है ना, वो आप समझ लें कि बस वो ख़त्म होना शुरू हो जाएगी।